अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, क्या हाल है आपका? सब ठीक हो? कुर्बान टेक्निकल के नाम से मैंने अपना चैनल ऑन किया है। कोई भी मेरा भाई, कोई दोस्त किसी मसले में दुश्वार हो, यानी कि भट्ठे के ब्लोर वगैरह पीछे इंजन के लिए और इसके साथ CNG जनरेटर 1 kVA से लेके 10 kVA तक कोई भी मसला मसाइल हो, कोई मुश्किल हो, हम आपके साथ हैं और हम आपको हर तरह की वीडियो सेंड किया करेंगे। और प्लीज़ आप हमारी रहनुमाई कीजिए और हमें हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा देखिए और हम आपके लिए हमेशा अच्छी से अच्छी वीडियो लेकर आएंगे और आपकी दुआओं ने हमें कामयाब करना है। अल्लाह हाफ़िज़।